सुबह के कितने बज चुके हैं प्रेम? 6:11। और अभी हम निकल रहे हैं जॉर्ज एवरेस्ट की तरफ। जी। प्लान है हमारा अर्ली मॉर्निंग सनराइज देखने का। तो अभी देखो क्या रहता है। तो आगे अभी कनेक्ट करते हैं थोड़ी देर में। हम निकल रहे हैं ओल्ड मसूरी रूट से। हाँ, हम ओल्ड मसूरी रूट से निकले अभी। अरे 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 बच्चे, लंडोर लंडोर। आगे सर। ₹15 की भर्ती कटती है भाई, ₹15 की भर्ती कटती है। मैंने कहा लंडोर। चलिए हम लोग। ये ITBC की दौड़ लगा रहे, देख रहे पीटी कर ली, पीटी उनकी पीटी। कैमरा चालू है ना उसका? आपकी पहुंच 6 किलोमीटर। कैमरा चालू हो गया ना, देख। भाई अब आया रास्ता, ये जॉर्ज एवरेस्ट का रास्ता। ओ भाई ब्रेक कर। अब ऐसी रास्ता भाई पूरा है। एक बार जब हम पिछली बार आया था मैं, दो लांडे स्कूटी लेके गिरे हुए थे नीचे यार। लोग खींच रहे हैं। लोग क्या करते हैं, 4 व्हीलर लेके आते हैं यहाँ पे। अब देख ऐसे में चढ़ाई में आना उनको, और ब्रेक नहीं लगा सकते भाई। सीधे पहले गियर पे खींचने भाई गाड़ी। शूटिंग वो कहाँ पे माल डिब्बा गए थे ना। बंद हो गया उधर। बाइक ही लगाता हूँ साइड में। बोल आगे बंद कर, पूछना उनसे, पूछना आगे बंद है, बाइक ही खड़ी करनी है। प्रेम भाई आग के मजे लेते हैं। ठंड लग गई है, बाइक हमने वहाँ पर खड़ी कर रखी है साइड में। जल्दी अच्छी हुई। कैसा लग रहा प्रेम भाई? बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ठंड लग रही है। कब कपी गए? हाँ हालत खराब होगी। ऐसा नहीं बोलता, हल्का होगी। लोग बोले क्यों गए सुबह सुबह। कोई आएगा नहीं।
पैदल रास्ता। प्रेम और मैं दोनों निकल रहे हैं। सही ठंड हो रही है यहाँ पे। क्यों प्रेम? बहुत ज़्यादा, बहुत ठंड। ये देखिए entrance है। कड़ाके की ठंड। हाँ ठंड है यहाँ पे। हरे भरे जंगल। लास्ट जब आए थे यहाँ पे तो बाइक अलाउड थी ऊपर जाना। ये ऑलमोस्ट 1.5 किलोमीटर का ट्रैक है। अलग अलग स्पीसीज की बर्ड्स मिलेंगी आपको यहाँ पे। पहुँचने वाले हैं बस अभी। ऑलमोस्ट 1.5 किलोमीटर का ट्रैक पूरा कर लिया एंड ट्रैक हाइट पे बहुत चढ़ाई है। वापसी में हाँ थोड़ा इजी होगा उतरने के लिए। ये है नो एंट्री जोन, जॉर्ज एवरेस्ट हाउस यहाँ बन रहा है। हमें जाना साइड। ऊपर जाना है। आजा। पहले यहाँ पे पार्किंग हुआ करती थी, समझे? थोड़ा सा गंदा। हाँ दिखा। और ये हमारा आने धन्य हो गया ऐसा लग रहा है। हम जिस चीज़ को निहारने आए थे वो चीज़ पहाड़ दिख गए फाइनली। दिखे ना? वाह, इधर से भी दिखे। वाह, इधर से दिखे। शानदार। कैमरे में दिखेगा नहीं दिखेगा वो कुछ कह नहीं सकता मैं। शॉप्स पे गूगल पे सब अवेलेबल है। बंदे पहुंच गए पहाड़ी पे यार ऊपर। बहुत ही प्यारा नज़ारा है। मसूरी में आता है। हमने पहाड़ देखी है, बहुत हल्के पहाड़ दिख रहे पीछे से, बर्फीले पहाड़, ग्रेट हिमालयाज। हमें जाना है उस टॉप पे, ठीक सूरज के पास। सूरज से दोस्ती करने। ट्रैक वाला रास्ता देखिए, पूरा कच्चा रास्ता है। बड़ी बड़ी चट्टानें।
वीर तुम बड़े चलो, धीर तुम बड़े चलो। अच्छा अच्छा। रास्ता समझ नहीं आ रहा है। इस तरफ पूरी खाई है, नीचे की तरफ। देख लेते हैं वापस चलेंगे। ट्रैकर्स के लिए, जो इनिशियल बिगिनर्स हैं, उनके लिए अच्छा ट्रैक है ये। बहुत ही रिस्की रास्ता है। चढ़े जा रहे हैं, लेकिन चढ़े जा रहे हैं, हौसले बुलंद है। सुबह चाय पी के आए हैं, फीकी, नो शुगर। अब हम कर रहे हैं वापसी। हम दोनों कर रहे हैं वापसी। फोटोग्राफ्स क्लिक कर ली, स्नो पीक माउंटेन्स भी देख ली, फोटोज अपलोड कर देंगे। मुझे टेंट लगे हुए हैं। अब है हमारी वापसी बैक टू उदयपुर नहीं, सॉरी, देहरादून। हाँ, प्रेम पकड़ के बैठना बस भाई से। आवाज क्या है? गाड़ी की गाड़ी की चेन की चैन कवर लगा। चेन कवर नहीं, चेन में लूप लगाया था ना हल्का सा, तो वो चेन उसमें भी ड्राई होती है, ड्राई ना, तो वॉश करती है। तो बड़ी जल्दी पहुंच गए ऊपर यार। इसमें तो था हमको वहाँ जाना था ना, इसलिए दूर लग रहा था। मैरिड इधर है। इस रूट में मैरिड है। अब हो रही है हमारी हाथी पांव से वापसी। बहुत ही अच्छा टूर रहा। अगर हो क्या हुआ था, हम कल सुबह पौंडा साइड चले जाए। क्यों निकल सकते हैं? ये अचानक से वही है।